वो सुबह चाबी लेकर निकल जाता हूँ खरियान की तरफ, क्योंकि आज जाना है ट्रैक्टर की वॉशिंग जगह। सबसे पहले खोल लेता हूँ ताला खोलने के बाद आ जाता हूँ यहाँ पर देखा था अपना बाज को देखकर उस पर बैठ जाता हूँ। बैठने के बाद कर लेता हूँ उसको चालू करने के बाद निकाल लेता हूँ बाहर। आज इससे लगाना है आपको बोनी वाली मशीन, ये भी साथ में ले जाना है धोने के लिए। जेवना से लगवा लेता हूँ बोनी वाली मशीन हो चुकी लग कर। मैं ट्रैक्टर को खरियान से बाहर निकाल लेता हूँ। ट्रैक्टर बाहर निकालने के बाद हम लोग तीनों भाई चल पड़ते हैं वॉशिंग करने के लिए। हम थोड़ी देर बाद गाँव में से निकल कर आ जाते हैं मेन रोड पर। थोड़ी देर बाद मेन रोड पर ट्रैक्टर चलाने के बाद आ जाते हैं अपने लोकेशन पर। यहाँ पे आकर कर देते हैं वॉशिंग चालू। सबसे पहले अपनी बोनी वाली मशीन को धोने लगता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आ जाती है बारिश, तो हम वो भीग जाते हैं पूरे वैसे भीग गए थे। तो फिर मैं नहा लेता हूँ, आने के बाद हो जाता हूँ मैं कंप्लीट। और आज का व्लॉग होता है हमारा समाप्त।